चलो पप्पा चलो। यहाँ लेटाओ यहाँ। या अंदर घुस लो। हाँ लेट जाओ लेट जाओ लेट जाओ बड़ी। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनके पीछे का पड़ा हो। अरे यार ये कहाँ से आई गई खसिया यार, हमने आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो आपको बैठो। एकदम से यार तुम यार का एकदम से